ब्लैक विडो ये एवेंजर्स की ब्लैक विडो नहीं है, बल्कि ये एक मकड़ी है जिसका शरीर चमकदार काला होता है और पेट के नीचे लाल रंग की घंटी जैसी आकृति होती है। ये मकड़ी काफी जहरीली होती है। इसका जहर नसों पर असर करता है और गंभीर मामलों में मांसपेशियां लकवाग्रस्त हो सकती हैं। इसका जहर सांप के जहर से 15 गुना ज्यादा खतरनाक होता है। मादा का आकार 8-5 इंच तक होता है, जबकि नर उससे छोटा होता है। ये मकड़ियां गर्म और सूखे इलाकों में अंधेरी जगहों में रहती हैं। मादा मकड़ी 8 से 3 साल तक जीती है, जबकि नर कम समय तक जीवित रहता है, क्योंकि मादा मकड़ी अक्सर संभोग के बाद नर को खा जाती है। इसी वजह से इसका नाम ब्लैक विडो रखा गया है। यह मकड़ी उत्तरी अमेरिका और अन्य जगहों पर भी पाई जाती है। तो आपको ब्लैक विडो के बारे में जानकर कैसा लगा?